कण कण में निवास जिनका नीलकंठहारी है वो। माँ पार्वती की तपस्या को माँ पार्वती की तपस्या को स्वीकार किया शिव है वो। भक्तों की भूल को माफ कर देते हैं भोलेनाथ हैं वो। काल भी थर थर कांपता है काल भी थर थर कांपता है जिनसे महाकाल है वो। तीनों लोकों में पूजे जाते हैं महादेव महादेव हैं वो। हर हर महादेव जय महाकाल। ॐ नमः शिवाय।